ओ निडर चपल बंदर तू निर्भीक कहा जाता है। खग भी न जहां उड़ते हैं तू मूर्ख बहा जाता है। तू नहीं जानता पागल यह स्वर्णपुरी लंका है। इसके प्रताप का दिस दिस बजता रहता डंका है। जैसे अपने गहवर की रक्षा करते बिसदर हैं। रक्षित लंका है प्रहरी सब बलवत्तर हैं। रुक रुक मत आगे बढ़ रे कुछ भेद लिए जाता है। कहना न मानता अब भी अपमान किए जाता है। साकार रीठ लंका ने कपिपुंगव को ललकारा। कानों के पास भयंकर खिजला कर थप्पड़ मारा। हनुमान संभल कर बोले उसकी वैदेक जिठाई। अपने हाथों से तूने अपनी ही मौत बुलाई। तू मुझसे भी कुछ कह ले कह कप ने झापड़ मारा। तू मुझसे भी कुछ ले ले कह कप ने झापड़ मारा। वह गिरी धरा पर मुंह से बह चली रक्त की धारा। तक्षण कराती बोली मैं समझ गई तू क्या है। यह भी न भेद बाकी है यह भी न भेद बाकी है। तू कौन कहां आया है मैं लंकापुरी स्वयं हूं। मुझसे कुछ छिपा नहीं है। आ गया काल रावण का देवों की कृपा नहीं है। विधि से मैं जान चुकी हूं सीता का हरण नहीं है। संहार राक्षसों का है कल उन्हें न शरण कहीं है। अब जा लंका में घुस जा मन चाहे तो कुछ कर जा। अपनी इच्छा पूरी कर 100 योजन सिंधु उतर जा। सीता अशोक वन में है तरुतले पड़ी छायासी। मेधासी मोह निमग्ना आपत्ति भरी मायासी। लंका की बातें सुनकर कपिनाहर हर्षाकुल थे। गतिमान हुए सीता के दर्शन के हित व्याकुल थे। प्राचीर शिखर पर उछले फिर कूदे कनक नगर में। घूमे हनुमान सजग हो बाहर भीतर घर घर में। सागर में प्रतिबिंबित थी लंका की उच्च अटाएं। हनुमान देख विस्मित थे आंगन की स्फटिक छटाएं। मणखचित खिड़कियों से थी सागर की हवा झुरकती। ग्रह तरुणी छवि दर्शन के हेतु चार चांदनी रुकती। बैदूर वेद का शोभित सोने के द्वार कहीं थे। लटके कलधौत ग्रहों में मोती के हार कहीं थे। चुपचाप कहीं पर कोई मंत्रों का जप करता था। कोई था वेद पढ़ाता तो कोई तप करता था कहीं शास्त्र चिंतन तो कोई था शिव बंधन में। थी कहीं प्रार्थना होती तो कोई लीन हवन में। चंदन माला समलंकृत कोई रमणी छबिरत था। कोई हंसता गाता तो कोई संगीत निरत था। झंकार कहीं शस्त्रों की हुंकार कहीं वीरों का। सुन सुन हनुमान चकित थे हुंकार समर धीरों का। बलवती निशाचर सेना आदेश प्रतीक्षा में थी। पथगुप्त चरों की टोली जनबुद्धि परीक्षा में थी। हनुमान बड़े आगे तो सम्मुख कैलाश खड़ा था। लेकिन उस पर तो मुक्ता मड़ियों का ढेर जड़ा था। वह अलंकार लंका का रावण प्रसाद चमकता। रावण प्रासाद चमकता 10 शीश तेज से मिलकर दिस दिस वह और दमकता। हनुमान डरे पर कूदे आंगन में कुछ आशा से। रघुकुल की श्री सीता के दर्शन की अभिलाषा से। बलिवर्द सदृश गोदन में तारों के साथ सुधाकर आंगन में घूम रहा था। निश्चिंत गगन से आकर मणिचका चौंद में पड़कर चकमका गई कप आंखें। पुष्पक विमान सम्मुख था उड्डीयमान थी पांखें। कटबद्ध प्रहरियों से भय रक्षित प्रासाद निडर था। पुलपित पशुपक्षी रव से भय राज भवन सस्वर था। गर्बीली सुंदरियों के मदगीतों से झंकृत था। मुखरित कांचन मदिरालय मारिक पुखराज खचित था। रावण के राज भवन को जितना वैभव का बल था उतना तो रत्नाकर भी रत्नों से नहीं प्रबल था। प्राचीर समावृत अगणित रावण के सजे सदन थे। जिनमें प्रकाश मणियों के जिनमें बहुमूल्य रतन थे। हनुमान देख लंकाश्री विस्मय सागर में डूबे पर
यह ग्रीत पर धन है, यह सोच घृणा से उबे, उछले पुरपथ पर आए, पहुंचे अशोक तरुवन में, जगदम्बा पद दर्शन की भारी श्रद्धा रख मन में। कुछ दूरी पर तरु नीचे निशंक किसी को घेरे, कुछ क्रूर नारियां बैठी चल रहे यत्न बहुतेरे, धीरे धीरे कप जाकर चढ़ गए बिटप पर सत्वर, सब दृश्य सामने आया जब लगे देखने झुककर, घनघूम रास आवृत घनधूम रास से आवृत अग्नि ज्वाला सी सीता, भू पर बैठी थी कप की तप सिद्धि समान पुनीता, कप ने सीता को देखा जल कमल हीन बापी से, कृष्णता उच्च वसिता आईना तम घिरे प्रात की सीसी, कप ने सीता को देखा स्वालों के बीच मृगी सी, विदछेड़ कलासी मलिना परितप्ता दीन द्रगी सी, कप ने सीता को देखा अनुमान लगाया पूरा, साध्वी सीता का परिचय फिर भी रह गया अधूरा। हिल जीव कदाचित कहती हा राघव हा रघुनंदन, हाय राघव हाय रघुनंदन, भीतर ही रह जाता था भीतर का उमड़ा क्रंदन, उस अश्रुमुखी सीता की आंखों से ढर ढर पानी, गोरे गालों पर गिरते मानो गल रही जवानी, गोरे गालों पर गिरते मानो गल रही जवानी। स्वच्छंद छदम कवितासी सीता को सीता जाना, कुछ रूप रंग के माध्यम से किसी तरह पहचाना, यह वही जानकी जिनको रावण हर ले आया है, निश्चय ही राम बधू है कोई न इतर माया है। विश्वास हुआ जब कप को तब उमड़ी श्रद्धा मन की, मस्तक करबद्ध नवाया पुलकित रोमावल तन की, दुख देख सती सीता का हनुमान रो पड़े व्याकुल, सब रे काल प्रबल है सबसे रे काल प्रबल है, कहकर हो गए व्यथाकुल। तब तक प्रमादा जन आवृत लंकाधिप रावण आया, आतंक छा गया सब पर प्राणों में कंप समाया, लंकेश तेज से डरकर कपे और चढ़ गए ऊंचे, फिर भी समक्ष हगके थे नीचे के दृश्य समूचे, तन मन कांपा सीता का तन मन कांपा सीता का, सीता का यौवन कांपा असहाय सिकुड़ कर बैठी, पतिव्रत का धन कांपा पातिव्रत का धन कांपा, भयभीत मृगी सी सीता रो पड़ी विवश घबराकर, हाय रघुनायक रघुनंदन, कहे अंत वृथा जगाकर कहे अंत वृथा जगाकर। निष्करुण दशासन बोला निष्करुण दशासन बोला निष्करुण दशानन बोला, सीते तू क्यों रोती है रो रो कर अपने जीवन के सुख के दिन खोती है, तो भूल सकी न अभी तक उस राम तपस्वी नर को, मूर्खे न अभी तक जाना हम दोनों के अंतर को। वह कहाँ राजहित चिंतित मैं कहाँ राज का स्वामी, वह कहाँ विराट भिखारी मैं कहाँ कनक पथगामी, वह उदासीन बनवासी तुझसे न प्रेम करता है, गुणहीन कृतन नराधम कहने को ही भरता है, निःस्पृह असंग एकाकी तरुणी वियोग क्या जाने, तुझ में कितना आकर्षण भय नीरस क्या पहचाने, उसकी सुध के संबल से तू कब तक जी सकती है, कि मुझसे लजा लजा कर तन बार बार ढकती है। यह यौवन सरता जलसम कुछ दिन में बह जाएगा, यह रूप सरस आकर्षक निष्फल ही रह जाएगा, ले मान प्रार्थना मेरी पूरी अभिलाषा कर दे, तू हृदय अधिष्ठात्री बन मस्ती ही मस्ती भर दे, छिप गया कहीं भय वन में मिलता न खोजने पर भी, होगा भी तो न मिलेगा उसको मेरा है डर भी, इसलिए नहा धोकर तू ले पहन रेशमी साड़ी, मेरी श्री बनकर रह जा ओ फूलों सी सुकुमारी, तृणपात बीच में रखकर सीता बोली खिचलाकर, ओ राक्षस लाज न आती भारी अपकीर्ति कमाकर, जो सुनी सूनी मखशाला से कुत्ता हवले भगता है, तू मुझे चुराया अग से क्या तुझे न डर लगता है जन्म हुआ सतकुल में व्याह हुआ है, तू मुझे न नरक दिखा रे
अति अंतर्दाह हुआ है। पर बस हूं सुन लेती हूं तेरी कठोर बातों को, मैं विवश सहन करती हूं विष मुझे कशाघातों को। तू हित की बात न सुनता, यह लक्ष्मण कुल घातक है, यह लक्षण कुल घातक है। तू हित की बात न सुनता, यह लक्षण कुल घातक है। तू धर्म निपुण होकर भी मदवश करता पातक है। जैसे तू रक्षा करता निष्दिन अपनी नारी की, वैसे ही तू रक्षा कर रे मुझसी पर नारी की। गाली दे हर को उनकी, तू महिमा हर सकता है। तू धूल फेंक कर रवि पर, क्या रवि का कर सकता है, क्या रवि का कर सकता है। जगवल्लनीय रघुनंदन, मैं उनके तन की छाया, उनके समक्ष तू क्या है, बहर में उनकी माया। जिस तरह सुख लेते हैं रब के कर सरता जल को, वैसे ही पी जाएंगे प्रभु के सर तेरे बल को। दुम दबा श्वान भगता है पागंद सिंह की जैसे, रघुकुल नायक के डर से तू भग जाएगा वैसे। दस शीश तड़प कर बोला, तू क्या बकबक करती है, चुप जीभ खींच लूंगा मैं, चुप जीभ खींच लूंगा मैं, मुझसे न तनिक डरती है। कहना न मानती अब भी बरजोरी मनवा लूंगा, या शीश काट कर तेरा काली को बल दे दूंगा। तलवार निकाली चमचम, सिर झुका दिया सीता ने, भगवान तुझे सम्मत दे करबद्ध कहा सीता ने। यह क्या करते हो तुम, मैं सुता रोक कर बोली, इस दुखिया के शोणित से ठहरो मत खेलो होली। जो चाह रही सुंदरियां उनकी न तुम्हें चिंता है, इस विपत मरी के तन में अब बचा रूप ही क्या है। अबला है स्वयं मरी है, इसको तुम क्या मारोगे, हाँ इसके आकर्षण में राक्षस कुल संहारोगे। रावण बोला, ऐ सुंदरी पड़ रही बीच में हो तुम, तो तुम जानो समझा दो, असमौन हो गई लो तुम। यदि मास द्वय में आकर यह स्वयं न मुझसे बोली, सागर के सुरभि तट पर यह मेरे साथ न डोली, तो इसे काट प्रातः का जलपान बना डालूंगा। अब नहीं होगो तक घर में इस नागिन को पालूंगा। दस शीश डरा धमकाकर जब चला गया तब सीता मूर्छित हो गिरी धरा पर, उच्छ्वसिता परम बुनीता। कुछ देर बाद आंखों के निर्झर से झरझर पानी, अब कौन कहे रो रो कर आंसू की करुण कहानी। उस पर भी निष्ठुरता से राक्षसियां धमकाती थी, मुक्तन सती को देखो कह कर चमकाती थी। तुझ सदृश घूमती सतियां लंका की गली गली में, रसकों के द्रग फंस जाते उनके कुंचित त्रिवली में। उनको न पूछता रावण पर तुझ पर रीझ गया है, हतभागिन उसे मना ले आतुर वह खींच गया है। त्रिजटा बोली राक्षसियों सीता से कुछ मत बोलो, भागो गिर चरणों पर वाणी में विष मत घोलो। मैंने देखा सपना है जो बना हुआ अपना है, वह सब कुछ धधक रहा है, अब तो शिव शिव जपना है। लंका में आग लगी है, कोई कप जल रहा है, कोई कप जल रहा है। गलियों में पिघल पिघल कर रत्नों का ढेर बहा है। सिर मुड़ा तेल पी पी कर राक्षस दक्षिणा दिश जाते, पक्ष से गिरा दशानन भू पर रोते बिलखाते। कट गए शीश दशमुख के, लंका में दुख छाया है, घर का भेदिया विभीषण राजा बनकर आया है। त्रिजटा का सपना सुनकर राक्षसियों के मुख सूखे, घर घर भागे छू छू कर जगदम्बा के पद रूखे। हनुमान देखते थे सब पर तरु पर हिले न डोले, रघुनाथ कार बाधा बस उमड़े पर तनिक न बोले, उमड़े पर तनिक ना बोले।